नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको पतंजलि कंपनी की स्वसारी प्रवाही औषधि के बारे में पूरी जानकारी दूंगा कि इसके क्या क्या फायदे हैं, कैसे आपको इसका प्रयोग करना है और कब करना है, और इसको पीने से पहले आपको क्या क्या सावधानी रखनी है। सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में दूंगा, तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए, तभी आपको हर एक बात की सही और सटीक जानकारी प्राप्त होगी। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए, ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, बात करें इस प्रोडक्ट की यानी स्वसारी प्रवाही औषधि की, तो यह औषधि बिना डॉक्टर के पर्चे द्वारा मिलने वाली आयुर्वेदिक दवा है, जो सर्दी, जुकाम, खांसी व अन्य समस्याओं के इलाज के लिए उपयोग में लाई जाती है। दोस्तों, अब मैं आपको जानकारी दूंगा इस औषधि में मौजूद सामग्री के बारे में। पतंजलि दिव्य स्वसारी प्रवाही औषधि को कई सारी बेहतरीन जड़ी बूटियों से मिलाकर बनाया गया है, जिनमें से कुछ प्रमुख जड़ी बूटियां इस प्रकार से हैं: मुलट्ठी, देसी तुलसी, लौंग, तेजपत्र इत्यादि। अब बात करेंगे स्वसारी प्रवाही औषधि से प्राप्त होने वाले फायदों के बारे में। मौसम बदलने के कारण सर्दी जुकाम की समस्या आम होती है, और ज्यादा ठंडी चीजें खाने व नमी युक्त वातावरण में रहने से भी सर्दी जुकाम की समस्या हो सकती है। जुकाम की वजह से व्यक्ति को नाक से पानी आना, बार बार छींके आना व बंद नाक जैसी अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। स्वसारी प्रवाही सिरप सर्दी जुकाम की एक आयुर्वेदिक दवा है, जो वायरस के संक्रमण को दूर करके सर्दी जुकाम में आराम पहुँचाने में मदद करती है। यह औषधि खांसी की एक रामबाण आयुर्वेदिक औषधि है। दरअसल इसमें मुलट्ठी, देसी तुलसी, लौंग व सौंठ का इस्तेमाल किया गया है, जो खांसी से तुरंत आराम दिलाने में मदद करते हैं। यदि आप खांसी के लिए बाजार में मिलने वाले कफ सिरप का इस्तेमाल करते करते थक चुके हैं, लेकिन फिर भी आपको कोई लाभ नहीं मिला, तो आपको डॉक्टर की सलाह से एक बार दिव्य स्वसारी प्रवाही सिरप का उपयोग करके भी जरूर देखना चाहिए। गले की खराश व दर्द के लिए भी दिव्य स्वसारी प्रवाही सिरप बहुत लाभकारी होती है। इसमें मौजूद मुलट्ठी, तुलसी व लौंग गले की खराश, खिचखिच, दर्द व सूजन को कम करने में काफी मददगार होते हैं। इस तरह से यह औषधि बैक्टीरियल संक्रमण को दूर करके सर्दी, जुकाम व खांसी के साथ साथ गले से संबंधित समस्याओं में भी आराम देती है। सीने में जकड़न या चेस्ट कंजक्शन के लिए भी इस औषधि का उपयोग फायदेमंद होता है। देखा गया है कि कई बार सर्दी, जुकाम, खांसी व छाती में बलगम आदि के जमने से कुछ लोगों को सीने में जकड़न महसूस होती है। ऐसा लगता है जैसे सीने में कुछ जमा हुआ हो। दिव्य स्वसारी प्रवाही औषधि के सेवन से सर्दी, खांसी व जुकाम में आराम मिलता है, और छाती में जमा बलगम भी बाहर निकलता है, जिससे सीने की जकड़न की समस्या भी दूर हो जाती है। यदि खांसी लंबे समय तक पीछा न छोड़े तो इससे फेफड़ों के स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ता है। इससे फेफड़े कमजोर होने लगते हैं। फेफड़ों में आई कमजोरी के कारण सांस फूलने की समस्या हो सकती है, अथवा थोड़ा सा पैदल चलने या कुछ भारी सामान उठाने पर व्यक्ति की सांस फूलने लगती है। इस समस्या को दूर करने में भी पतंजलि दिव्य स्वसारी प्रवाही मददगार होती है। यह औषधि खांसी से आराम दिलाने और फेफड़ों को स्वस्थ रखने में भी मदद करती है, जिससे सांस फूलने की समस्या में आराम मिलता है। सर्दी के मौसम में जब अस्थमा का खतरा ज्यादा होता है, उस समय इस औषधि का उपयोग काफी फायदेमंद हो सकता है। लेकिन अस्थमा या किसी भी प्रकार की समस्या में दिव्य स्वसारी प्रवाही का उपयोग चिकित्सक की सलाह से ही करना चाहिए। इन सब के अलावा यह औषधि इम्यूनिटी को भी बूस्ट करती है। साथ ही इसके उपयोग से बंद नाक, बार बार छींके आना, निमोनिया व फेफड़ों के संक्रमण की समस्या में भी काफी लाभ मिलता है। आप चिकित्सक की सलाह से इन समस्याओं में इस औषधि का उपयोग कर सकते हैं। अब मैं आपके साथ शेयर करूंगा स्वसारी प्रवाही औषधि की सेवन विधि व मात्रा के बारे में। इस औषधि की खुराक रोगी की आयु, लिंग, बीमारी व चिकित्सा हालत पर निर्भर करती है, इसलिए इसका सेवन डॉक्टर द्वारा बताए गए तरीके से ही करना चाहिए। सामान्यतः दिव्य स्वसारी प्रवाही कफ सिरप के एक चम्मच को सुबह व रात को सोने से पहले लेने की सलाह दी जाती है। ध्यान रहे कि इसके सेवन के बाद कम से कम 1 घंटा तक पानी नहीं पीना चाहिए। दोस्तों, अपना कीमती समय इस वीडियो को देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।